हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल इजी अनलॉक में। जी हाँ, इस अनलॉकिंग चैनल में आपने बहुत सारा अनलॉकिंग वीडियो देखा है। ये वाईफाई वगैरह कनेक्टिविटी हम सारा खत्म कर दे रहे हैं। हमारे पास जो फ़ोन है वो इंटर पासवर्ड का ऑप्शन मांग रहा है, मतलब पासवर्ड से रिलेटेड इशूज़ है। अगर सेम कंडीशन पिन लॉक से हो, पैटर्न लॉक से हो, पासवर्ड लॉक से हो, तो क्या क्या कंडीशन अप्लाई करना पड़ेगा फ़ोन को अनलॉक करने के लिए, और किस किस कंडीशन में आपका फ़ोन अनलॉक हो जाएगा, और फ़ोन अनलॉक होने के बाद आपका किस किस कंडीशन में डेटा बचेगा, किस किस कंडीशन में नहीं बचेगा, ये सारा ऑप्शन है हमारे पास। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिए, बेल आइकन को जरूर दबाइएगा और लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे चैनल पर बने रहिएगा। जी हाँ, यहाँ आप देख रहे हैं अनलॉकिंग से रिलेटेड चैनल, और ये इजी अनलॉक है, और इसमें फ़ोन को अनलॉकिंग करने का हर एक तरीका आपको बताया जाता है कि कमेंट, मतलब जिसमें कंडीशन अप्लाई है कि इस कंडीशन में ऐसे होगा, इस कंडीशन में ऐसे होगा, और इस कंडीशन में क्या डेटा बचेगा, सारा कुछ इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। यहाँ पे इंटर पासवर्ड है। सेम कंडीशन में अगर पिन हो, पैटर्न हो, अगर डेटा का प्रोसेस करना है बचाने का, तो फिर आपको फॉर यू के सॉफ्टवेयर के थ्रू फ़ोन अनलॉक करना पड़ेगा। जी हाँ, थैंक यू हमारे चैनल पर बने रहने के लिए। थैंक यू।